सांगमाने रेस्टोरेंट मालिक टी धर देख से लिखा जाइए पोस्टर टी चेंज करना लाउ थाली 20 टଙ୍କା से पाखक झीटी आसला झीटी कहला कि भाई मत कि खावाई दियो आ समय से कहला कि गोटे प्लेट के मिल से कहला 20 टଙ୍କା से समय से कहला कि मो पाखे तो 10 टଙ୍କା अच्छी से समय से कहला कि ना झील तुम पैसा दियो आ जाकि बसी दाओ तुम पाक अर्डर आसो से समय से अर्डर देला सांग मैंने से कहला गोटे पैक करके दे से समय सांग मैंने वेटर टी आसला झीटी बसिकी कहला कि थाली तो मोठार 200 टଙ୍କା नौठार कमी 20 टଙ୍କା ने से समय अर्डर टी आसीगला से कहला कि झीटा नियो से समय मैंने से झीटी चलीगला आगू कौन कर महादेवंकर भक्त हेल्ले वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट बॉक्स रे हर हर महादेव लिखिक निश्चय लिख सांग मैंने शेष से झीटी आसला से कहला कि तुम तो 20 टଙ୍କା देला मो ठार कहीं 200 टଙ୍କା नौच से समय से झीटी कहला कि ताहले एमती कले केमी हम शेष से पिलाटी कहला कि मुझे दिन रास्ता जाऊँ देखिली कि बेमार अच्छा से झीटी प्रत्येक दिन 20 टଙ୍କା थाली दूसरी।